नमस्कार दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे YouTube चैनल आयुर्वेद भास्कर में। दोस्तों, मौसम बदलते ही बच्चों में भी और बड़ों में भी कई तरह के छोटे छोटे रोग होने लगते हैं। जैसे सर्दी, जुकाम, खांसी जैसे संक्रमण के जो रोग हैं वो बहुत जल्दी बच्चों में हो जाते हैं। अगर आप समय पर इनका इलाज ना करें तो यही छोटे छोटे रोग आगे चल के बड़ी समस्या क्रिएट कर सकते हैं, जैसे चेस्ट कंजेशन जैसी बड़ी समस्या बच्चों को हो सकती है। और इस छाती जाम होने की वजह से बच्चों को सांस लेने में बड़ी दिक्कत होती है, बहुत ही अनकंफर्ट बच्चे महसूस करते हैं। तो आज इस वीडियो में हम आपको चेस्ट कंजेशन का बहुत ही बढ़िया और छोटा सा घरेलू नुस्खा इस वीडियो में बताएंगे। ये नुस्खा है तो बहुत छोटा सा, लेकिन इसका परिणाम बहुत ही अच्छा होता है। हमने खुद इसको इस्तेमाल किया है और चेस्ट कंजेशन में इसका बहुत ही बढ़िया गजब का रिजल्ट आपको देखने को मिल सकता है। तो दोस्तों चलते हैं, इस उपाय को करके आपको बताते हैं। दोस्तों, इस उपाय को करने के लिए आपको लहसुन लेना है। लहसुन बहुत ही आसानी से आपको मिल जाता है। ये सभी के घरों में सब्जी में डाला जाता है, इस्तेमाल किया जाता है रसोई में। लहसुन के गुणों से आप सभी लोग भली भांति परिचित भी हैं। एक लहसुन आपको लेना है साफ सुथरा, और उसके ऊपर से ये छिलका आपको उतार लेना है। छिलका उतारने के बाद अब एक कटोरी में थोड़ा सा सरसों का तेल आपको लेना है। सरसों का तेल इतना लें कि जिसमें ये लहसुन का दाना जो है अच्छी तरह से डूब जाए, और उसको आप आग पर गर्म करने के लिए रख दें। जब पूरी तरह से गर्म हो जाए तो लहसुन का दाना उसमें डाल दें, और तब तक गर्म करते रहें जब तक यह पूरी तरह से जल ना जाए, काला ना हो जाए। जब लहसुन काला हो जाए तो उसे तेल में से निकाल लें। अब किसी दूसरे बर्तन में इसे रख कर पीस लें, बारीक कर लें, और इसको पेस्ट की तरह बना लें। अब आधा चम्मच शहद लेकर इस लहसुन के पेस्ट में आपको मिलाना है और अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। रात को सोते समय इस मिश्रण को उन बच्चों को चटा दें, खिला दें जिन बच्चों को चेस्ट कंजेशन की समस्या है, छाती जाम हो चुकी है। दोस्तों, इस उपाय को लगातार 3 से 4 दिन करने से चेस्ट कंजेशन की समस्या बहुत ही जल्दी जो है ठीक हो जाती है। इसके साथ ही सर्दी, जुकाम और छोटे छोटे संक्रमण से भी आपको छुटकारा मिल सकता है। तो दोस्तों, ये थी आज की वीडियो। अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगे तो इसको शेयर करें, साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद। आप सभी को नमस्ते, जय हिंद।